So you can see here that referring to the benefits of IPPB, he said that it would also make available fund transfer of government benefit, payment bills and utilities, or like this, a transfer through the bank, other services like investment, insurance purpose. He said that the postman will make these services available at the door people houses. He said that IPPB will also provide digital transaction facility. Okay, it's also provided a digital transaction facility. It's just good. So we can say that it's a Prime Minister crop insurance scheme and all the things in this assistance to the farmers. Means is that nowadays it's just really very easy to the such kind of pupils where they just not get a nearly bank. Okay, so doorstep facility provided by the government in India for those people who just not able to go to the very far to farthest from their house, the bank facilities in the villages or some kind of districts where they just not get easily. So they can take that facility through the doorstep by the postman. So that is IPPB is just really good to connect those people who are just not take any advantage through this because of the distance of their bank from their houses is too much. So it's just a really good step. So it's just a very big news. Okay, so here is the Prime Minister said that now the currency loan of more than rupees 13 lakh crore has been given to the poor and the middle class to create self-employment opportunities. He said that the entire country is full of new confidence with the best performance of India in the Asian Games till now, and the growth figures in the economy are excellent. Okay, he said that it has been possible only by collective efforts of the people. He said that today India is not only the world's fastest growing economy, but it has also emerged as a country which is eradicating poverty faster. Yeah, obviously eradicating poverty is really good. So it's just nice. Agar maan lijiye ki ek aisa step, जैसे यहाँ पे देख लेते, प्राइम मिनिस्टर साइड 3 lakh डाक सेवक्स विल प्रोवाइड टू बी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एवरी हाउस एंड एवरी फार्मर एज वेल एज एवरी स्मॉल एंटरप्राइज इन द स्मॉल enterprise in the villages to facilitate financial services. Okay, so he expressed confidence that IPPB will reach 1.5 lakh. ठीक है, post offices spread all over the country in the next few months. It's just a target of Prime Minister Deep plan. So IPPB, it's just a good because they just provide facility through the 3 lakh postman. So is it just a good news we can say to connect those people who can't able to take the advantages of the bank facility, or really they need to do that. So if our economy grow fast, we need 100% inclusion of the people of India in it. ठीक है, तो अब overall हम बात कर लेते हैं, हिंदी में देख लेते हैं. देखिए, एक IPPB करके इस तरीके से बैंक के अंदर एक नई फैसिलिटी स्टार्ट करी गई है थ्रू अवर प्राइम मिनिस्टर. ठीक है, सो इसमें इन्होंने क्या करा है इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में, कि इसके थ्रू ये जो डोर स्टेप फैसिलिटी है बैंक की वो प्रोवाइड करेंगे फॉर दोज हु आर अनेबल टू गो देयर. ठीक है, अब पोस्टमैन एवरीवेयर वी कैन टेक दैट फैसिलिटी ऑल्सो इन इंडिया. अब इसके जो इन्होंने एस्टैब्लिशमेंट करे हैं, जो इवेंट बना है, तो 3000 लोकेशन पे पूरे कंट्री में इसको क्या करा गया है, एसोसिएट विद द मेन इवेंट ऑर्गेनाइज इन दिल्ली. ठीक है, और लोकेशन मतलब जो मेन इसका जो ऑर्गेनाइज हुआ है जो इवेंट वो हुआ है दिल्ली में. ठीक है, और वैसे 3000 और भी जगह हैं जहाँ पे इस इवेंट को ऑर्गेनाइज किया गया है, देखा भी गया है. ऑन दिस ओकेशन द प्राइम मिनिस्टर सेड द बैंकिंग सर्विसेज थ्रू द इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक विल रीच आउट टू द मोस्ट रिमोट प्लेसेस एंड द पीपल लिविंग देयर. ठीक है, पर्पस यही है कि ये पूरे जो ब्रांचेस हैं वो 650 डिस्ट्रिक्ट्स में खोले जाएंगे. ठीक है, खोले गए हैं एक्चुअली, ये 1 सितंबर की न्यूज़ है. ठीक है ना, तो इसके अंदर जो मेन हमारे लिए जो न्यूज़ है वो ये है कि ये डोर स्टेप फैसिलिटी प्रोवाइडेड बाय द पीएम टू अस फॉर बैंकिंग फैसिलिटी है, और इसके अंदर ये कनेक्ट करेंगे, इनके कुछ टारगेट्स हैं. ठीक है ना, अब ये जो इनका प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि 3 lakh जो है पोस्टमैन डाक सेवक जो है विल प्रूव टू बी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एवरी हाउस एंड एवरी फार्मर के लिए बहुत ज़्यादा, तो इसके अंदर ये जो IPPB जो है ये पहुँचाया जाएगा कितना, 1.5 lakh, 1.5 lakh पोस्ट ऑफिसेज स्प्रेड ऑल ओवर द कंट्री, पूरी कंट्री के अंदर ये 1.5 lakh पोस्ट ऑफिस तक, 1.5 lakh. ठीक है, 1.5 lakh तक ये क्या करेंगे, इसको पहुँचाएंगे. ओके, सो हेयर वी गेट अ न्यूज ऑफ दैट. चलिए चलते हैं नेक्स्ट न्यूज पर. सो वन बिग स्टेप टूवर्ड्स द इकोनॉमिक रिवोल्यूशन इन द इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक, मिस्टर राजनाथ सिंह. ओके, सो वन बिग स्टेप टूवर्ड्स द इकोनॉमिक रिवोल्यूशन के लिए इन इंडिया द पोस्ट पेमेंट बैंक. ठीक है, PPB. ठीक है, वही है IPPB, सॉरी. यूनियन होम मिनिस्टर श्री राजनाथ सिंह हैज सेड दैट द प्राइम मिनिस्टर हु हैड द विजन ऑफ प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी टू कनेक्ट टू द लास्ट पर्सन ऑफ द सोसाइटी विद द मीनिंग ऑफ साइंस इज बीइंग रियलाइज्ड टुडे एज इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक्स IPPB इन द ओपनिंग सेरेमनी ऑफ IPPB इन लखनऊ. द होम मिनिस्टर सेड इट वाज अ बिग स्टेप टुवर्ड्स द इकोनॉमिक रिवोल्यूशन. श्री राजनाथ सिंह सेड दैट इंडियन पोस्टल डिपार्टमेंट इज द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट पोस्टल नेटवर्क. ठीक है, ये क्या है, वर्ल्ड लार्जेस्ट पोस्टल नेटवर्क बताया गया है. इंडियन पोस्टल डिपार्टमेंट क्या है, दुनिया का सबसे बड़ा पोस्टल नेटवर्क है. ओके, थ्रू इट्स ब्रांचेस स्प्रेड ओवर द विलेज लेवल इट हैज़ बीन अ मीन ऑफ रीचिंग पीपल फॉर अ लॉन्ग टाइम.
ठीक है. आफ्टर द कम्युनिकेशन रिवोल्यूशन देयर वाज अ चेंज इन द पोस्टल डिपार्टमेंट एंड टुडे इट इज कनेक्टेड विद द बैंकिंग. ठीक है, आज की डेट में इसे क्या करा जा रहा है, चेंज किया जा रहा है बैंक से कनेक्ट करके. ही सेड दैट द पोस्टमैन हु साइंड द लेटर विल नाउ वर्क टू ओपन अ करंट अकाउंट ऑफ पीपल थ्रू IPPB एंड प्रोवाइड देम द लोन फैसिलिटी. ठीक है, अब जो पोस्टमैन होता था केवल एक मतलब लेटर के लिए जो डोर टू डोर जाया करता था, अब वो क्या करेगा, करंट अकाउंट भी ओपन करेगा, बैंक की लोन फैसिलिटी भी घर घर पहुंचाएगा. द होम मिनिस्टर सेड दैट शॉर्टली आफ्टर द फॉर्मेशन ऑफ द गवर्नमेंट पब्लिक फंड वेयर ओपन with the inspiration of the prime minister, he said that this work of connecting everyone from banking is important, the direct financial inclusion. Okay, I just already told you about it. Obviously जब घर घर तक मतलब facility पहुंचेगी तो आप सोचो कि जो लोग कभी bank गए ही नहीं अब वो भी कोशिश करेंगे, जिन पर टाइम नहीं होता था, जो छोटे छोटे लेबर वर्क करते हैं, हर क्लास का जो पर्सन है वो बैंक से कनेक्ट कर दिया जाएगा, चाहे वो लोन फैसिलिटी से रिलेटेड हो या फिर वो करंट अकाउंट ओपन कराए या फिर सेविंग अकाउंट कराए या जो भी. डिस्क्राइबिंग इंडिया इज द वर्ल्ड्स फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी, द होम मिनिस्टर सेड दैट इंडियाज ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट रेट वॉज 8.2%. ही सेड दैट इन 2014 इंडियाज इकोनॉमी वॉज 8th, 9th इन द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट इकोनॉमी. टुडे इट हैज कम टू 6th प्लेस. Shri Singh said that wherever the policies have failed, the need for intervention, the government did not hesitate to intervene. He said, अब देखिए यहाँ पे बात हो रही है बहुत हाई टेक बाय लिंकिंग पोस्ट ऑफिस मॉडर्न टेक्नोलॉजी, और हम पहले 8th or 9th पे थे वर्ल्ड के अंदर 10 लार्जेस्ट इकोनॉमी में, अब हम 6th पे आ गए हैं. ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट रेट जो है वो 8.2% दिया है. अब आई डोंट नो आप क्या सोच रहे हैं, बट मैं एक बात यहाँ पे पुट अप करना चाहूँगी कि आज की डेट में अगर हम बात करें तो इकोनॉमी की, जैसे इसमें बात चल रही है तो उसमें बोल रही हूँ कुछ मतलब ऐसा नहीं बोल रही, लेकिन हाँ एक माइंड में तो आती होगी, आपको भी लगता होगा, आप बताइएगा मैं सही हूँ या गलत हूँ. अगर हम देखें, अगर इकोनॉमी की बात चल रही है तो अभी जो डॉलर का जो रेट है इट्स जस्ट 72, $1 का जो है 72 रुपीज़ हो गया है, और पहले हम देखते थे 45 टू 50 पे फ्लक्चुएट होता था, बट अभी की डेट में जो हम देख रहे हैं 72 तक फ्लक्चुएट हो गया है. फ्लक्चुएशन नहीं है एक्चुअली, रुका हुआ है. ठीक है, स्टेबल है अभी 72, 70 यही चल रहा है. तो मीन वाइल ये कहना चाहूँगी कि इकोनॉमी में हम कहाँ जा रहे हैं वो तो मतलब कुछ थोड़ा कन्फ्यूजन सा लगता है, बाकी ठीक है ये स्टेप्स उठाए गए हैं तो कुछ चेंजेस तो आएंगे, वी होप सो. बट हाँ एक माइंड में ये होता है कि इकोनॉमी में बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो नेगेटिव भी चेंज हो रही हैं और कुछ चीज़ें पॉजिटिवली भी कर रहे हैं, तो देखते हैं कि इसके अंदर क्या बेसिक प्रॉब्लम्स हैं. आप लोग प्लीज़ लिख के बताइएगा कि आपको क्या लगता है कि इकोनॉमी में वाकई कुछ इम्प्रूवमेंट आ रहा है, ऐसा कुछ आपको फील होता है, या वाकई में जो मैं कह रही हूँ उसे लेकर के आप भी थोड़ा कन्फ्यूज़ होते हैं. ठीक है, वैसे ये मूव अच्छा है. Earlier, the Home Minister inaugurated the lid of the Lucknow branch of IPPB by cutting less and unveiling the shilp patterns. The Home Minister honored the first 5 account holder with a QR card from the Department of Post. Films were also shown on IPPB on this occasion. ठीक है, आप भी इसके अंदर देख लेते हैं. In all India, where 650 IPPB branches were inaugurated, 73 branches and 292 service centers were inaugurated in UP. ठीक है, अभी इसके अंदर ये टोटल बताया गया है. ठीक है ना, ऑल इंडिया के अंदर वेयर 650 IPPB ब्रांचेस बनाए जा रहे हैं, इनॉग्रेट करे गए हैं, और 73 ब्रांचेस हैं. ठीक है, एंड 292 सर्विस सेंटर जो है इनॉग्रेट करे गए हैं, बनाए गए हैं यूपी में. ठीक है, अर्लियर इन अनदर प्रोग्राम इन लखनऊ, होम मिनिस्टर राजनाथ सिंह सेड दैट द गवर्नमेंट हैज हैड सिग्निफिकेंट सक्सेस इन एलिमिनेटिंग एक्सट्रीमिज्म एंड नक्सलिज्म. ही सेड दैट सम पीपल आर प्रमोटिंग वायलेंस एंड आर टेकिंग द आइडियोलॉजी फॉर इट. इट इज एन अटेम्प्ट टू ब्रेक द कंट्री. ही सेड दैट द गवर्नमेंट विल नॉट कॉम्प्रोमाइज विद द वायलेंस. अब इसके ऊपर भी बात चल रही है कि थोड़ा जो मतलब एक एक्सट्रीमिज्म और नक्सलिज्म, जो नक्सल्स वगैरह वाले नक्सलवादी हैं और क्या कहते हैं जो ये सारा कुछ चलता रहता है रेवोल्यूशन की, मतलब डिवाइड कर दिया जाए या अलग अलग पार्ट में बांट दिया जाए, तो उसे लेकर भी हार्डली कहा गया कि गवर्नमेंट मतलब इसको भी जो है पसंद नहीं करेगा और बिल्कुल सभी को गाँव गाँव तक हर फैसिलिटी पहुँचाना चाहते हैं. तो ये एक अच्छी चीज़ है सभी को जोड़कर रखने के लिए. चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देख लेते हैं. नेक्स्ट न्यूज़ रिलेटेड टू द फाइनेंस मिनिस्ट्री. ओके, सो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस रिलेटेड न्यूज़ इट इज़ फाइलिंग इनकम टैक्स रिटर्न्स अप 71% इन अगस्त 2018. द नंबर ऑफ इनकम टैक्स रिटर्न्स ITRs फिल ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर 2018 ड्यू डेट फॉर फिलिंग ऑफ एक्सटेंशन टिल अगस्त 31st 2018 हैज इंप्रूव्ड सिग्निफिकेंटली कंपेयर टू द सेम पीरियड लास्ट ईयर. एज ऑन अगस्त 31, 2018 द टोटल नंबर ऑफ ई फाइल ITRs वॉज एस्टिमेटेड टू बी 5.42 करोड़ कंपेयर टू 3.17 करोड़ एज ऑन अगस्त 31, 2017 शोइंग अ सिग्निफिकेंट इंक्रीज ऑफ 70.86%. अप्रॉक्सिमेटली 34.95 लाख रिटर्न्स वर अपलोडेड टू द 31st August 2018 विच वॉज द लास्ट डेट फॉर filing ITR. A significant increase in the number of ITRs in two categories has been recorded. Under these categories, the number of ITRs filled by salaried person ITR 1 and 2 as well as the number of ITRs filled by people availing the estimated taxation plan ITR 4 got it. Actually that news related with that ki ITR jo matlab ye jo financial year hota hai isme jo income tax return hai bhaiya jo bhare gaye hain wo ek achhi baat hai ki logon ne bhare hain, pehle se zyada acha work aaya hai to ek achhi progress hai aur aisa to hona hi chahiye country ke andar. Agar sabhi log saath mein aakar ke aage badhenge to obviously desh mein kuch to changes aane wala hi hai. To agar hum thodi thodi cheezon ko choti choti cheezon ko dhyan mein rakhte hain to wo acha hota hai. But ha ek fir se iske andar question bolna chahungi ki abhi jo ek matlab jaise hum abhi tax wagaira ki baat kar hi rahe hain to chaliye ek GST pe bhi baat hui jaye. GST ko aap log kya samajhte hain, GST se kya matlab
कुछ आप लोगों को लगता है कि कुछ बेनिफिट हुआ है, या जीएसटी आपको लगता है कि पब्लिक का जो है, जो एक आम जनता है उसके लिए इट्स जस्ट नॉट मीन्स अ गुड थिंग, तो आपकी ओपिनियन क्या है जीएसटी के बारे में? ठीक है ना, अगर आप लोग रिप्लाई करते हैं तो नेक्स्ट वीडियो में होप हम लोग इसको कंटिन्यू रखेंगे और मैं भी अपनी ओपिनियन जीएसटी के ऊपर आपको दूंगी। तो इसके साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बैकलॉग फिनिश करते हुए। ऑल द बेस्ट फॉर एग्जामिनेशन, हैव अ नाइस डे स्टूडेंट्स।